गाइस, तो आज हम अपने क्लैश डी बोर्ड के साथ एक पायनियर का कार वूफर का साउंड टेस्ट करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं आप। तो NCS से साउंड टेस्ट स्टार्ट करते हैं। वॉल्यूम फुल कर दिए और यहाँ से भी वॉल्यूम फुल कर दिए। यहाँ से भी वॉल्यूम फुल है। यहाँ पर खाली ये स्पीकर चल रहा है, ये साइड वाला वूफर नहीं चल रहा है। अब वोकल टेस्ट करते हैं इसका। तो साउंड टेस्ट स्टार्ट करते हैं वोकल। देख लीजिए, वॉल्यूम हमने फुल कर दिया। भाई इसका साउंड काफ़ी अच्छा आ रहा है। सब ऊपर हमने बंद रखा है, इसका तार ही निकाल दिया है। इसका वोकल बहुत ही ज़बरदस्त है भाई। इसमें बेस आ रही है लेकिन बेस थोड़ा कम है। अब करते हैं इसका बेस टेस्ट। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो बेस के लिए। वॉल्यूम फुल। भाई इसमें बेस काफ़ी कम है बट इसका साउंड काफ़ी अच्छा आ रहा है। शायद इसका एम्पलीफायर थोड़ा छोटा है, इसी वजह से इसका साउंड हैवी नहीं आ रहा है। भाई इसका एम्पलीफायर जो है काफ़ी छोटा है, इसकी वजह से मेरे हिसाब से साउंड इसका बेस कम आ रहा है। रुकिए, अभी हम इसका कुछ जुगाड़ करते हैं। अब देखिए, तो भाई आप लोग बताएं कि इसका साउंड आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और दिन। तब तक के लिए गुड बाय।